जदि आपण चिकेन रे दही आउ स्क्रीन रे लिखा जाइतिबा बेसिक स्पाइसेस को पकाई भलरे मिसई दे 15 मिनिट पर्यंत मैरिनेट करी 15 मिनिट पर मैरिनेट करथिबा चिकेन को तावा रे भलरे एमती भाजी नै गोटे प्लेट रे काढी नेला परे गोटे मिक्सचर जार रे सूजी बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा लूण चीनी को एमती ग्राइंड करनेबे। ग्राइंड करिथिबा सूजी रे आवश्यक अनुसार दही मिसई गोटे सॉफ्ट डो बनै 15 रु 20 मिनिट पर्यंत रखनेला परे से डो को टिके मोटा करी बेली नेला परे गोटे कंटा चम्मच सहायता रे सबडे एमती दाग करनेबे। गोटे पैन रे बटर को पकई गोटे साइड भाजी काढी नै सेथिरे पिज्जा सॉस को स्प्रेड करी कैप्सिकम चिकेन टमाटो ओनियन ग्रेटेड चीज ओरेगानो चिली फ्लेक्स को पकाई गोटे पैन रे टिके बटर दे पिज्जा को लो फ्लेम रे एमती घोड़ी के 3 रु 4 मिनिट भाजी नेला परे 2 रु 3 चम्मच पानी दे 5 मिनिट कुक करनेला परे रेडी हे जिवो आपनका बिना मैदा बिना ओवन रो पिज्जा।